भाई ये है एक गार्डियन बेल। इसको अपनी बाइक की सबसे लोएस्ट पार्ट पे लगाते हैं और ये मेरे को भी अभी किसी ने दिया है। एंड फॉर इट टू वर्क ये तुम खुद नहीं खरीद सकते, ये तुमको किसी के थ्रू ही मिलना चाहिए या जो भी तुम्हारे लव्ड वंस है वो देते हैं और कहते हैं कि ये हमको ईविल स्पिरिट्स और बैड ओमेन से प्रोटेक्ट करता है। और लगाना होता है इसको बाइक की सबसे लोएस्ट पार्ट पे। तो देखते हैं, लगाते हैं। माँ कसम ऐसे गिफ्ट्स लौंडे को दो, लौंडा खुश हो जाएगा भाई, क्योंकि मैं भी खुश हूँ बहुत ज़्यादा। मज़ा ही आ गया बहन।